स्वराज के अपग्रेड होने के बाद अब इसकी टेस्टिंग हम ट्रॉली के साथ करने वाले हैं। जय श्री राम मेरे सभी भाई को। तो भाई आज हम अपने स्वराज की टेस्टिंग ट्रॉली के साथ मट्टी को भरकर करने वाले हैं, क्योंकि हमने इसमें डबल मोटर का गेयर बॉक्स लगाया तो उसकी पावर टेस्ट करने वाले हैं, जिसके लिए हम अपनी लोकेशन पर आ जाते हैं। ट्रैक्टर को लेकर चल देते हैं अपना मट्टी भरने के लिए। और सबसे पहले हम ट्रैक्टर को ऊपर चढ़ाते हैं और वहां पर जाकर अपना ट्रॉली को मट्टी से फुल कर लेते हैं। और फुल होने के बाद ट्रैक्टर को वहां से लेकर चलते हैं। और स्टीयरिंग थोड़ा ज्यादा कटने की वजह से ट्रैक्टर एक ढलान पर चढ़ गया था, लेकिन उसके बाद भी ट्रैक्टर ने थोड़ा जोर लगाया और वहां से ट्रॉली को आसानी से निकाल लिया, जिसके साथ हमारे ट्रैक्टर ने अपना एक टास्क कंप्लीट कर लिया था। और अब दूसरा टास्क था इसको पार करना। तो भाई थोड़ी तो प्रॉब्लम हुई ट्रैक्टर को, लेकिन ट्रैक्टर को थोड़ा आगे पीछे करने के बाद ट्रैक्टर ने आसानी से यहाँ से ट्रॉली को निकाल लिया था। जिसके बाद अब ट्रैक्टर को ट्रॉली को खाली करने के लिए जाना था और थोड़ा ट्रैक्टर फिसलने की वजह से गलत जगह पर पहुंच गया था, जिसके बाद हमने उसको बैक किया और उसके बाद में दोबारा से अपने रूट पर ले गए। भाई और वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले व्लॉग में।